सासू माँ को बाहर से चिल्लाने की आवाज आई। सास बोली, बाहर कौन है? बहू बोली, माँ कोई नहीं, भिखारी था, मैंने भगा दिया। फिर सासू माँ बोली, अरे कल मुझे बिना मुझसे पूछे भिखारी को भगा दिया, जा उसे जल्दी बुला के लेके आ। बहू ने जाकर जिसे भिखारी को बुलाया, भिखारी खुशी के मारे भागता हुआ वापस आया। फिर सास बोली, सुन रहे भिखारी, इस घर की मलकिन मैं हूँ, खबरदार जो दोबारा भीख मांगने यहाँ आया, चल भाग यहाँ से। भैया दूध में मिलावट इतनी करते हो, कुछ तो भगवान से डरो। दूध वाला बोला, मिलावट की बात आप मत ही करो भौजी। अपनी फेसबुक वाली डीपी देखो और अभी अपनी आईने में शक्ल देखो तो भगवान तो क्या, आप खुद ही डर जाएगी। शुक्र मनाओ हम कमेंट नहीं किए, चुपचाप भगोना दो। गोलू ने पेड़ पर उल्टा लटका हुआ था। प्रिंसिपल ने पूछा, क्या हुआ? गोलू ने कहा, कुछ नहीं, सिर दर्द कर रहा है, सिर की दवा खाई है, सोच रहा हूँ पेट में न चला जाए।